नमस्कार दोस्तों, ये है हुंडई की i10 करान और इसमें थोड़ी नॉइस आ रही है। आपको ये एक्स्ट्रा नॉइस सुनाई दे रही होगी, ये किस वजह से आ रही है आपको बताते हैं। तो इस गाड़ी का इंजन चालू है और आपको एक्स्ट्रा नॉइस आ रही है, तो अभी इसको देखते हैं किस वजह से आ रही है। इसको लगाएंगे इधर, ये इसका टेस्टर बेयरिंग ख़राब होने की वजह से ये नॉइस आ रही है। इसको लूज कॉन्टेक्ट को छोड़ेंगे तो इसको आवाज़ शुरू हो जाएगी। अभी वापस इसको करते हैं, आवाज़ बंद हो गई। नॉइज़ जो एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रही थी वो बंद हो गई है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर करें। अच्छी और जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करें।